हमारे घर की पुरानी वॉशिंग मशीन कपड़े कम धोती है, आवाज़ ज़्यादा करती है। एक दिन रात को बिना बिजली के मशीन अपने आप चालू हो गई थी। अगली सुबह मैंने कपड़े मशीन के अंदर डाले। मैं कपड़े डालते जा रहा हूँ, बाहर निकल ही नहीं ये कपड़े। सालों पहले एक बच्चा मशीन में फंस गया था। मरते समय उसने कहा मैं सबको ले जाऊंगा। आज वापस से वो बच्चा मुझे दिखाई दिया। उसने कहा अब तेरी बारी। अगली सुबह मैं वहाँ नहीं था, लेकिन मशीन के अंदर मेरे कपड़े अभी भी घूम रहे थे।